खाने जा रहा साथ में, आप लोग देख सकते हैं। हम दोनों लोग एक ही साथ रोज खाते हैं, ऐसे पर डे का काम है, दोनों लोग साथ ही खाना खाते हैं। सब्जी रोटी दाल चावल जो बना होता है दोनों लोग साथ ही में खाते हैं। आप लोग देख सकते हैं कैसे खा रहा है, तो ये हमेशा मेरे साथ ही रहता है। देखिए आप लोग कैसे खा रहा है, कैसे खाना खाता है मेरे साथ, आप लोग देख सकते हैं। इसी तरह मेरे साथ मेरे ही प्लेट में खाना खाता है।